हेलो दोस्तों, अगर आपका माउस पॉइंटर बहुत ही स्लो चलता है तो उसको फास्ट कैसे करें। तो सबसे पहले आपको कंट्रोल पैनल पर जाना है। ये वो बहुत स्लो वर्क कर रहा है। दोस्तों कंट्रोल पैनल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको माउस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, ये देखो पॉइंटर ऑप्शन पर जाना है और फिर यहाँ पर आपको सेलेक्ट पॉइंटर स्पीड, तो इसको आपको फास्ट कर देना है। मैं इतना करूँगा। फास्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है। मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ। तो अभी इसको अप्लाई कर लेता हूँ। अप्लाई करने के बाद हमारा माउस पॉइंटर बहुत स्पीड से वर्क कर रहा है। ओके, बाय बाय।